Hello guys, now you are watching Arshad tutorial. In this video, I will do a program in C or C++ how to make or generate beep sound. Okay, तो अगर आप कोड ब्लॉक यूज कर रहे हैं तो उसमें बीप नामक एक फंक्शन आता है जिससे आप उस साउंड को सुन सकते हैं, प्रोग्राम उसका कर सकते हैं। लेकिन अगर आप टर्बो C++ का बात करें तो उसमें आप एक साउंड फंक्शन होता है जिससे हम लोग बीप साउंड को जनरेट करेंगे। तो साउंड फंक्शन हम लोग यहाँ पे अगर लिखेंगे साउंड, तो साउंड फंक्शन आवाज़ एक जनरेट करता है, एक पार्टिकुलर आवाज़। तो अगर हम 30 डालें तो इसका साउंड हम लोग सुन सकते हैं। ओके, 22 का एबव हम कोई भी वैल्यू डालें उसको हम सुन सकते हैं। तो 200 अगर यहाँ पर डालते हैं और फिर उसके बाद हमको नो साउंड डालना होगा, या उसको भी अगर हम नहीं करते हैं तो देखिए क्या होता है प्रोग्राम में। कंट्रोल F9 से रन करते हैं तो आपने देखा साउंड फंक्शन को जब हम लोग इंटीजर पैरामीटर ये लेता है तो 200 पास किए तो आवाज़ हुआ, और जब हम लोग आउटपुट स्क्रीन से बाहर भी आ गए तो आवाज़ बंद नहीं हो रहा था, क्योंकि हम लोग उसमें नो साउंड ऑफ फंक्शन को यूज नहीं किए थे। ओके, तो नो साउंड जो फंक्शन है वो साउंड को बंद करेगा आउटपुट स्क्रीन के बाहर आने के बाद। तो अगर हम इसके बीच में डिले फंक्शन को यूज करें तो डिले फंक्शन जो है वो DOS.h हेडर फाइल में इंक्लूड रहता है। तो DOS.h जैसा कि आप देख रहे हैं सेकेंड हेडर फाइल यहाँ पे। ओके, तो डिले फंक्शन में अगर हम लोग 500 पुट कर दे, ये भी इंटीजर पैरामीटर लेता है और यह नैनो सेकेंड से डिले करेगा इस प्रोग्राम को पर स्टेप को। ओके, तो इसे अगर रन करते हैं कंट्रोल F9 से तो सुनिए क्या आउटपुट आता है। तो आवाज़ आया फिर बंद हुआ आवाज़। ओके फ्रेंड्स, इसे हम लोग अब क्या करेंगे, एक फॉर लूप में डाल देंगे। स्टेप बाय स्टेप इसे समझिए। इसे हम लोग फॉर लूप में के बॉडी में इसे डाल देंगे। तो फॉर लूप का इंटीजर i = 0 से नहीं 200 से शुरू करेंगे। ओके फ्रेंड्स, और i < 2600। ओके, और i को 200 से प्लस करेंगे। ओके, तो i = i प्लस 200। इसके जगह पर हम लोग लिख सकते हैं i प्लस = 200। उसका मीनिंग भी सेम है। तो इस लूप का बॉडी को शुरू करेंगे ओपन कर्ली ब्रैकेट से, और इसका बॉडी में ये सारे फंक्शन को डाल देंगे। ओके फ्रेंड्स, नो साउंड को भी इसमें डाल देंगे, और इसका जो हम लोग पैरामीटर पास किए हैं साउंड फंक्शन में इसको हम लोग i कर देंगे। फर्स्ट बॉडी जब रन करेगा फर्स्ट में तो 200 रहेगा, फिर 200 प्लस होगा तो 400, ऐसे करते करते जाएगा 2600 तक। तो यहाँ पे = दे देते हैं ताकि 2600 तक चले और उससे छोटा रहे तब चले। तो अब यहाँ से हम लोग इस लूप को बंद करेंगे। ठीक है फ्रेंड, तो चलिए इसको अब आउटपुट क्या आता है सुनते हैं। तो जैसा कि आप सुन रहे हैं बीप साउंड जनरेट हो चुका है। अब चाहते हैं हम लोग कि ये थोड़ा सा और स्पीड में बीपिंग करे ये साउंड। ओके, तो हम लोग क्या करेंगे ना, दूसरे एक और फॉर लूप लेंगे और उसमें हम लोग डिले फंक्शन को सिर्फ चेंज ये करेंगे कि डिले फंक्शन को जो पैरामीटर है उसको कम करते जाएंगे। तो 500, 400, 300 ऐसे लेते जाएंगे और फॉर लूप। तो यहाँ से हम लोग लिखने का कोई ज़रूरत नहीं, इसको हम लोग कॉपी कर सकते हैं। यहाँ से कॉपी एडिट में जाएंगे और यहाँ से कॉपी, और यहाँ पर आकर के हम लोग पेस्ट कर देंगे इसे। ओके, पेस्ट करने के बाद
जैसे कि देख रहे हैं पेस्ट हो चुका है। तो फर्स्ट लूप में हमारा डिले फंक्शन का पैरामीटर 500 था, तो इसमें हम लोग 400 करेंगे। सेकेंड फॉर लूप में आके हम लोग 400 यहाँ पे कर देंगे वैल्यू, ठीक है। और फिर से एक और फॉर लूप इसको कॉपी करेंगे, तो इसे जब हम लोग कॉपी करेंगे तो उसमें 300 वैल्यू डालेंगे। ओके, यहाँ पे कॉपी करेंगे, एडिट सॉरी पेस्ट करेंगे यहाँ पे। तो यहाँ पे पेस्ट करेंगे तो इसका वैल्यू हम लोग 300, पहले 500 था, 400 सेकेंड में और थर्ड में 300। ओके, और उसके बाद फिर हम लोग 200 देंगे, एक और पेस्ट करेंगे यहाँ पे जो कॉपी किए थे, फिर से पेस्ट करेंगे। तो फिर यहाँ पे डिले फंक्शन का पैरामीटर करेंगे 200 और फिर से एक बार और इसको पेस्ट करेंगे। ओके, एक बार और पेस्ट करेंगे, यहाँ से एडिट और यहाँ से पेस्ट। तब फिर यहाँ पे 200 के बाद इसके बाद वाले लूप में 100 डालेंगे। ओके, अब इतना करने के बाद चलिए प्रोग्राम को रन करके देखते हैं। तो आप जैसा कि देख रहे हैं ये फॉर लूप का बॉडी है और सेकेंड फॉर लूप में सेम कंडीशन है, सेम सब चीज़ सेम है, लेकिन यहाँ पे डिले फंक्शन में जो वैल्यू है पैरामीटर पास किया गया उसको डिक्रीज किया गया है। तो एक बार हम लोग डिफाइन कर दिए हैं आई को, इंटीजर टाइप है तो सब में से आई को हटा लेते हैं, नहीं तो एरर आ जाएगा। ओके फ्रेंड्स, तो एक बार डिक्लेयर हो चुका है इंटीजर, एक और है, इसमें से भी हम लोग आई को हटा लेंगे, इंटीजर को हटा लेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो चलिए अब प्रोग्राम को रन करके बीप साउंड को सुनते हैं। तो जैसा कि आप सुने इस बीप साउंड को, फर्स्ट लूप चला, स्लो में बीपिंग हुआ, सेकेंड लूप चला, उससे थोड़ा सा स्पीड हुआ, इंक्रीज होते गया बीपिंग, ठीक है। और थर्ड लूप में उससे इंक्रीज हुआ, फोर्थ लूप में फिर उससे ज़्यादा इंक्रीज हुआ और फिफ्थ लूप में उससे भी इंक्रीज हुआ वैल्यू बीपिंग का। ओके फ्रेंड्स, तो थैंक you for watching my video. If you need this kinds of video, then don't forget to subscribe my channel. Thank you friends.